अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई वेलकम यू ऑल टू माय चैनल स्वीट कैंडी प्रोडक्शन। अभी आप देख सकते हैं कि गाड़ी यहाँ पे चलती जा रही है और साथ में आपको डिफरेंट जगह नज़र आ रही होंगी। तो आज का जो मेरा टूर है वो है एक ओमान की बहुत ही प्यारी जगह है जिसको हार्ट ऑफ ओमान भी बोला जाता है और इसका नाम है निज़वा। ठीक है, और ये जो है वो मस्कत कैपिटल से सिटी से तकरीबन 165 किलोमीटर दूर है और ड्राइव अगर आप करें तो राउंड अबाउट आप 1.5 आवर में पहुंच जाते हैं। ठीक है, और इसकी जब आप गुजर होते हैं तो आपको और भी बहुत ज़्यादा वादियाँ यहाँ पे नज़र आएंगी। और ये अभी आप देख सकते हैं कि ये निज़वा वो प्लेस है, ये फोर्ट है और ये आप देखें कि कितना खूबसूरत तरीके से इन्होंने जो है वो इसकी डेकोरेशन की हुई है। और अभी मैं आपको साथ साथ मेन जो फोर्ट है उसकी एंट्रेंस भी दिखाऊंगी। अगर आप ऊपर वाली साइड पर भी यहाँ पे देखें तो ये इसका मेन जो है वो गेट है जहाँ से आप अंदर जाते हैं। और इसके अलावा जहाँ पे ऊपर देखें तो यहाँ पे जो इनकी सिक्योरिटी सिस्टम होता था वो होता था या इनके अंदर। ठीक है, तो ऊपर ओमान का फ्लैग लगा हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से ये है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाती हूँ कि इस तरह की ये गाड़ियाँ जो हैं वो यहाँ पे चल रही होती हैं। और ओवरऑल आप देखें तो निज़वा इस वजह से भी मशहूर है कि यहाँ पे सिल्वर ज्वेलरी बहुत ज़्यादा है। पूरी दुनिया में जो सिल्वर ज्वेलरी है वो तकरीबन यहीं से जारी होती है। अभी आप देख सकते हैं कि आपको तेज़ हवाओं की आवाज़ आ रही है क्योंकि मौसम बहुत ऐसा हुआ है कि तेज़ हवाएं चल रही हैं, बारिश वाला मौसम भी है, तो इस वजह से। अच्छा, और मैं ओमान को अगर एक्सप्लेन करूँ तो इस जगह पे जो है वो ये है कि थोड़ा सा अगर आगे आप जाएं तो यहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं वो जादू वगैरह करना जानते हैं। ठीक है, इस वजह से ओमान मशहूर है कि यहाँ पे मैक्सिमम लोगों को जादू आता है। ठीक है, तो उनके पास जो है मक्कल वगैरह भी होते हैं। तो इसी वजह से तो ओमान के जो ड्रेसेस हैं वो ब्लैक लंबे लंबे अबाया होते हैं। ठीक है, फुली कवर्ड वहाँ पे लेडीज़ ने खुद को किया हुआ होता है। तो ये सारा कुछ था आज के इस टूर निज़वा के बारे में। बहुत फेमस जगह है, अगर आप नेट पे सर्च करें तो फर्स्ट फेमस जगह ओमान में जो आपको नज़र आती है दैट इज़ निज़वा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे कितना खूबसूरती से चीज़ें, ये बात नहीं है कि हमारा पाकिस्तान खूबसूरत नहीं है, पाकिस्तान खूबसूरती नेचुरल ब्यूटी है यहाँ पे, लेकिन हमने मेनटेन नहीं किया हुआ, मैनेजमेंट नहीं है हमारी। लेकिन यहाँ पे ओमान में नेचुरल ब्यूटी है लेकिन उस तरह से नहीं है पाकिस्तान के मुकाबले में, लेकिन इन्होंने मेंटेन कितना ज़्यादा किया हुआ है। तो व्यूअर्स, मुझे तो ये जगह बहुत अच्छी लगी। अगर आपको भी अच्छी लगी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसके अलावा अगर आप कहीं गए तो आप मुझे अपनी डिटेल के बारे में बता सकते हैं कि आपका टूर का कैसा रहा, आप कहाँ गए, ताकि हमें भी आइडिया हो कि और कितनी ऐसी जगह हैं जिनको हम विज़िट कर सकते हैं जो बहुत खूबसूरत जगह हैं लेकिन स्टिल हमने विज़िट नहीं की हुई। तो अगर आपके माइंड में कोई ऐसा आइडिया तो आप प्लीज़ हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को प्रमोट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और बहुत शुक्रिया कि आपने ये वीडियो देखी। एंड काइंडली प्रेस बेल आइकन इफ़ यू हैड नॉट प्रेस येट। अगर आपने अभी तक प्रेस नहीं किया हुआ तो आप बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि फ्यूचर अपडेट्स आप रहें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।